अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज आपके सामने हाज़िर हुए हैं एक नई वीडियो के साथ। आज आपको टाइमिंग चैन जो सी है होंडा 70 की वो रिप्लेस करके चेक करवाएंगे आसान तरीके के साथ। कि होता है कि टाइमिंग चैन मैकेनिक डालते हैं, उनका गाड़ी गर्म होने की वजह से हाथ जलता है या हाथ तरीके से डलता नहीं है टाइमिंग चैन के हेड वाली साइड से डालें या मैग्नेट वाली साइड से डालें। तो उसके बारे में भी आपको बताएंगे कि किस तरह आप इजीली डाल सकते हैं। और ये मैग्नेट का जो सा कलर है जैसे जंग वगैरह से भर जाता है, उसको ठीक तरीके से साफ़ करने का तरीका वो भी इजीली आपको बताएंगे किस तरह उसको साफ़ कर सकते हैं और उसका जो सा कलर है वो चेंज कर सकते हैं। ठीक है, जेन्युइन कलर में आ जाएगा। और अब मैं गेयर लीवर जो है सबसे पहले खोलेंगे। ठीक है, गेयर लीवर खोलने के बाद उस मैग्नेट टापा जो सा होता है उसको खोलेंगे। ठीक है, तो अब आपको बारी बारी चीज़ें खोल के आपको बताई देंगे कि किस तरह इसको रिप्लेस करना है टाइमिंग चैन को। ठीक है, मैग्नेट टप्पा खोलने के बाद जो सा ये मैग्नेट आप देख सकते हैं कि जंग वाला है। ठीक है, आपको बताया था कि इसको भी हम साफ़ करके चेक करवाएंगे आपको कि किस तरह इसको ईज़िली साफ़ कर सकते हैं और ये जेन्युइन कलर में आ जाएगा। ठीक है, तो अब सबसे पहले मैग्नेट खोलते हैं। ये शिकंजा लगाएंगे। ठीक है, एल कोटी जो सी होती है 14 नंबर की। ठीक है, उसके साथ इसको मैग्नेट को खोलेंगे। तो ये आपको खोल के चेक करवाते हैं। 14 नंबर के एल कोटी के साथ इसको पहले ढीला कर लेंगे। ठीक है, फिर 14 नंबर की एल कोटी के साथ आसानी से इसका नट खोल लेंगे और फिर मैग्नेट पुलर जो सा है वो लगाएंगे। ठीक है, अच्छी तरीके से उसकी चूड़ियों को सही तरीके से लगाएंगे। अगर थोड़ा सा भी गलत हो तो चूड़ियाँ ख़राब होने का होता है। तो अब इसको चाबी के साथ टाइट करके, ठीक है, इसका ऊपर वाला हिस्सा पुलर का वो लगाएंगे तो मैग्नेट बिल्कुल बाहर आ जाएगा। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि मैग्नेट हमने खोल लिया है। ठीक है, अब जो सी मैग्नेट प्लेट है उसके जो से पेज होते हैं, ठीक है, उसको हम खोलेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि मैग्नेट प्लेट के पेज खोल लिए, मैग्नेट प्लेट खोल लिए। ठीक है, उसके बाद आपको चैन चेक करवाइए कि वो नरम है बिल्कुल, जिसकी वजह से आवाज़ दे रही है वो। ठीक है, तो फ्रंट टिक्की खोलने के बाद मैग्नेट के साथ इसका टॉप कर लेंगे पिस्टन का। फिर मैं अगली टाइमिंग चैन की गरारी जो सी है वो खोलेंगे। ठीक है, उसके बाद आपको इसके जो से रोले वाला बोल्ट है, ठीक है, बड़े रोले वाला वो वाला खोलेंगे और चैन को बाहर निकाल लेंगे। ठीक है, वो वाला छोटा भी निकाल लिया रोला और बड़ा रोला भी जो सा अब चैन के साथ है वो भी हम निकाल रहे हैं। ठीक है, उसको निकालने के बाद इसको जो सी न्यू चैन है, ठीक है, वो हम इसको चेंज करेंगे। ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि हमने चैन भी निकाल ली है। ये देखें कितनी ज़्यादा प्ले है इसमें चैन में। स्प्रिंग इसका ठीक है, जो सी तोता पतली होती है वो भी ठीक है। ये नए टाइमिंग चैन रोले हैं जो से हमने चेंज करने हैं। ये आप देख सकते हैं कि हमने हेड वाली साइड से जो सी तार है वो गुजार ली है। ठीक है, चैन को बांध के हमने गुजारा है, तो कोई इशू नहीं हुआ कि मैकेनिक का हाथ जलेगा या इस तरह कोई इशू होगा। ठीक है, ये सबसे बेस्ट तरीका है जो सा चैन डालने का। चैन गिरेगी भी नहीं कि वो वापस बैक साइड पे मैग्नेट वाली साइड पे आ गई है, नहीं। तो उसके बाद बड़ा रूला आप देख सकते हैं कि ये बड़ा रूला डाल के हम जो सा बोल्ट है रोले वाला, ठीक है, वो हम लगा रहे हैं। उसके बाद इस छोटा जो सा रोला है वो लगाएंगे। फ्रंट में जो सी गरारी है वो भी आपको लगा के चेक करवाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि बड़ा रोला हमने लगा लिया, अब छोटा रोला लगा लिया। तार को जो सा हम चैन से अलग कर लेंगे और फ्रंट गरारी को डालकर इसका टाइमिंग करेंगे। टाइमिंग करके ही इसकी फिटिंग होती है। ठीक है, तो टाइमिंग अगर आउट होगा तो गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी। ठीक है, तो टाइमिंग बिल्कुल बहुत ज़रूरी है, बहुत ज़रूरी है टाइमिंग जो है। ठीक है, इसको लाजमी चेक कीजिएगा। मैग्नेट के ऊपर टी पॉइंट होता है, उसको आप रखेंगे तो बिल्कुल सही तरीके से काम देगा। ठीक है, टाइमिंग देख सकते हैं कि इसकी जो सी गरारी की वो टाइमिंग है। गरारी के ऊपर एक स्पॉट होता है जो कि सामने हेड के टक के बराबर करना होता है। ठीक है, ये देखें हम इसको जो सा बराबर कर रहे हैं। ठीक है, इसको बराबर करने के बाद इसके बोल्ट लगाएंगे। ठीक है, टाइमिंग गरारी के 9 नंबर के बोल्ट होते हैं। उसके बाद ये बोल्ट लगाने के बाद, ठीक है, इसकी मैग्नेट प्लेट वगैरह बाकी चीज़ें फिट करके चेक करवाते हैं। ठीक है, अच्छे तरीके से इसको टाइट करेंगे क्योंकि अगर ये खुल जाए तो टाइमिंग चैन वगैरह हर चीज़ ये ख़राब कर देता है। ठीक है, जो सी चैन है वो फंसने का खदशा होता है। इसको 9 नंबर की डी राड से टाइट कर देंगे और उसके बाद जो सी गोल्ड टिक्की होती है वो वाली फिट करेंगे। उसको फिट करने के बाद
इसके बाद अब मैग्नेट को उतार के इसकी चैन की जो सी टेंशन है वो चेक कर लेंगे। उसके बाद अब मैग्नेट सील छल्ला जो सा है उसको चेंज करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि मैग्नेट का छल्ला उतार लिया है, ठीक है, सील भी उतार ली है। उसके बाद अब जो सा क्रॉलीफान का सील छल्ला है मुकम्मल किट जो सी होती है वो अब हम चेंज करेंगे, ठीक है। उसके बाद जो छोटे छल्ले हैं उसको हमने स्मथ लगा ली है, ठीक है। सील छल्ले अब डाल के इसको फिट करेंगे। ये आपने देखा कि हमने सील छल्ला जो सा डाल दिया है, ठीक है। इसके ऊपर हम छल्ले के ऊपर टोटली स्मथ लगाएंगे कि ये लीक ना हो। अगर फेस वगैरह कोई आउट होगा तो ये स्मथ जो सी उसको कवर अप कर लेगी, ठीक है। तो अब आपको फिट करके इसको चेक करवाते हैं। ये आपने ध्यान रखना है कि जो से मैग्नेट के सुराख हैं वो टोटली बराबर आएँ, ठीक है, वो आगे पीछे ना हो, ठीक है। उसके बाद जो से मैग्नेट पेज हैं वो हल्के हल्के लगा लेंगे, ठीक है। उसके साथ साथ जो से हल्का हल्का दबाव देते रहेंगे मैग्नेट प्लेट को कि वो टोटली सही तरीके से फिट हो जाए, ठीक है। ये आप देख सकते हैं कि हमने दबाव दे दिया। उसके बाद जो से गोटी के साथ हमने इसको अच्छी तरीके से पेज टाइट कर दिए हैं, ठीक है। न्यूट्रल स्विच वाली जो तार है उसको भी देख लेंगे। अब मैग्नेट लगाएंगे, मैग्नेट की वाशल और जो सा नट होता है उसको अच्छे तरीके से टाइट करेंगे कि वो कोई मसला ना करे, खुल ना जाए, ठीक है। इसको अच्छी तरीके से टाइट करेंगे। ये आप देख सकते हैं कि मैग्नेट इसके अंदर लगा के हमने टाइट कर दिया है, अच्छी तरीके से टाइट कर दिया है, ठीक है। अब आपको इसके टैबलेट जो से हैं वो उनको भी एडजस्ट करेंगे, ठीक है। टैबलेट का जो सी एडजस्टमेंट है वो चेंज हो जाती होती है, ठीक है। उसको टॉप करने के बाद टैबलेट करने के बाद इसके टैबलेट कवर लगाएंगे और इसके बाद आपको हम जो है मैग्नेट साफ़ करके चेक करवाएंगे। ये आप देख सकते हैं कि हमने रेग मार्क का पीस लिया और गाड़ी स्टार्ट करके इसको रेग मार्क के साथ अच्छे तरीके से साफ़ कर लिया है। इसका कलर चेंज हो गया और जो सी इसकी आवाज़ है वो भी बिल्कुल जेन्युइन हो गई है अब टाइमिंग चैन की, ठीक है। ये थी हमारी वीडियो। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो इसको मस्ट लाइक शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। थैंक यू। अल्लाह हाफिज़।